नहीं, उसका तो शौक बहुत है, सुभाष चौधरी को बहुत शौक है। हाँ। अपने कमाने का जरिया है ना। हाँ हाँ। किसी का फोटोग्राफी का पेज से है। अब दीपांकर है, दीपांकर को जानते हो? हाँ। अब दीपांकर का तो फोटोग्राफी का शौक था, अब उसको वाइल्ड लाइफ का हो गया। वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी। अब वो हमारे से बड़ा घुमा हुआ है। उसके जीजा जी जो सोनिका शिव ब्लॉग है, अच्छा। उसको भी जानता हूँ अच्छी तरह मैं। अभी मुझे 10 दिन पहले यही मिले थे। उसका मैकपाई का ना रिजॉर्ट है यहाँ पर, वो खोला हुआ कभी है ऐसा मोहान में। होता है ना, जैसे कभी कुछ अचानक लोग मिलते हैं, हाँ हाँ। जैसे हम लोग मिले सडन। मैं ऑलमोस्ट सबको जानता हूँ यहाँ पर। बहुत अच्छी बात है। हम लोग कभी जिंदगी की साइड में जब बुकिंग के लिए जाते हैं ना, तो एडवाइजर दिखा देगा वो योगेश पांडे का। अच्छा, नहीं मेरा अकाउंट बना हुआ है। उसका नेम अभी नई लिस्ट भी आ गई। अच्छा। तो कई सारे विजिटर ऐसे भी कंसल्ट करते हैं, क्योंकि अब कई सारे फेक जो वो बन चुकी है। हाँ, फेक साइड बहुत है, फॉरवर्ड के ना वेबसाइट के बहुत नाम बहुत पे फेक है, सारी बहुत फर्जी फेक। वेबसाइटें बन चुकी है। पता है मुझे, देखा हूँ। और अभी मुझे एक विजिटर यहाँ का चार्ज दिखा रहे थे, उन्होंने कर्मा से बुकिंग की ना सर, तो 12,000 में सीधा बने। अच्छा जी। अरे मैंने कहा ये कोई तरीका है क्या? मतलब लोग इतना लो कि जितना कब सके। कब सके, सही बात। थोड़ा यार कि बिल्कुल ही एक बार में आदमी ऐसे आवाज़ें, टाइगर रोड, कभी सामने कहीं से बाहर एनिमल। तो कैसल ऐसा बना हुआ है, उसके पास में वाटर बॉडी में रूम से ही टाइगर को पानी में बैठा दे दिया। अच्छा। बहुत देर गर्मी ज़्यादा लग रही थी, टाइगर को हाँफ रहा, लगभग 2 घंटे बैठा रहा। होता क्या है, जो डेविड वाली स्मेल रहता है, इसके लिए चेक करते हैं, क्योंकि धूप निकल हाँ, यहाँ धूप निकली हुई है। और एनिमल बारिश से काफ़ी त्रस्त है, मक्के अंदर लग रही है, मक्खा लग रहा है, तो धूप से नहीं निकल जाता है। तो क्या ही बात है यार। बहुत हेल्दी टाइगर है सर। अभी बात आ रही थी ना हमारी टाइगर की, हाँ हाँ हाँ। यहाँ भी बहुत हेल्दी है। यहाँ बेसिकली स्पॉटेड डियर कम है लगता है मुझे। नहीं सर, फूड इनफ है, बहुत फूड है, लेकिन अंदर की तरफ है। अच्छा। ये भी वाटर पॉन्ड सूखा हुआ है। मैंने फोटो ली थी, वो टाइगर पानी पी रहा था। अच्छा, यहाँ पर। हाँ। ओके। और उसके बाद वो टर्माइट उनके पास बैठ गया था, 10-12 गाड़ियाँ आ गई थी यहाँ पर, देख लिया था हमने टाइगर को। क्योंकि कुछ पॉइंट ऐसे ही जहाँ स्क्रीन हाँ, जहाँ मूवमेंट ज़्यादा रहती है उसकी। तो चेक करते हुए चल रहे। हाँ हाँ, आराम से, कोई दिक्कत नहीं। कोई टेंशन नहीं है, देखते हुए चल रहे। लेकिन जो वो बनवे वाला है, सीतावली वाला, उसमें भी अंदर अलग अलग ट्रैक नहीं मिलते हैं, वो बनवे। वन वे है वो। उसमें क्या है, वो घूम फिर के फिर घूम सकते हैं, चेक कर सकते हैं। एक्टिविटी भी ज़्यादा हो जाती है ना, गाँव वाले आते जाते रहते हैं। हाँ, उधर गांव वाले जाते हैं। यहाँ पे कोई नहीं मिलेगा। या फिर जंगल पे स्टार्टिंग आओ, या फिर स्टार्टिंग जाओ लास्ट, जब और कोई गाड़ियाँ ना। पौने 6 बजे में वेट कर रहा था कि फर्स्ट गाड़ी के एंटर करो अंदर, अच्छा। क्योंकि वो समय एक ऐसा टाइम होता है ना, गोल्डन। सबसे पहला जो घुसता है उसमें तो बहुत चीज़ें काफ़ी मिल जाती हैं। कहने से हल्किंग टाइम रात में हो, तो मॉर्निंग में टाइगर कभी शिकार ले जाता हुआ और या कभी शिकार करता हुआ दिख जाता है। दिख जाता है, सही। रात में जरूरी नहीं कि वहाँ से आदमी।
कोई आवाज़, कोई अलार्म कॉल, कोई आहट सुनते। बात होने लग गया था कल। अच्छा जी। यहाँ ठंड बढ़ गई। ये जैकेट तो उतर गई थी। अभी कुछ दिन पहले मैंने एक सोया हुआ टाइगर देखा यहीं पे। आगे उस पॉइंट पे है। हाँ यहाँ तो धूप अच्छी खासी निकली हुई है। अरे वो क्या हुआ ना सर, एक इत्तेफाक मेरी नज़र पड़ी, मैंने सोचा धूप पड़ रही है उस जगह पे, लेकिन टाइगर लेटा था मेल। आधे घंटे बाद हिला। अच्छा लेकिन अच्छा टैग। उसके थोड़ा डिस्टेंस में फीमेल टाइगर लेटी थी। अच्छा वो उठते हुए विजिटर्स ने देखा, क्योंकि मैम बैठी थी, उन्होंने कहा भैया एक टाइगर और है। 1 घंटा हम लोग उसी जगह पर रहे, आके वो आराम कर रहे थे। वो तो उसे कान हिले से पता चलता है टाइगर लेटा है बैठा जो भी है। हाँ बस नजर पड़ने की बात है, हमें कहीं ना कहीं से तो देख ही लिया होगा कि एक मेल टाइगर का एरिया भी तो बड़ा होता है ना। इसके लिए तो सब जंगल एक है, हमारे लिए ट्रैक बनेगा, शिकार के लिए, टेरिटरी मार्क के लिए। हाँ वो कहाँ कहाँ बैठा है कहाँ नहीं पता, अभी चल रहा है बैठा है, दूसरा मेल उसकी टेरिटरी पर या अभी यहाँ से निकले पीछे से निकल गया, कुछ पता नहीं। इतने ऊपर तक एलिफेंट भी आया था होगा। क्या सर? एलिफेंट तो आता होगा यहाँ तक। हाँ हाथी आता है। हाथी तो पहाड़ी उतरना कर लेता है सर। हाँ वो तो देखा है मैंने मुझे बढ़ता है। लगता है कि हाथी पहाड़ी नहीं चढ़ते हैं, लेकिन हाथी पहाड़ी चढ़ना पता नहीं करते। आजकल तो नैनी डांडा तक पहुँचा हुआ है। 25 स्क्वायर किलोमीटर की कवर नहीं करेंगे, अच्छा लेकिन इतना जरूर है डेंस फॉरेस्ट है शिकार। और टाइगर को ऐसे हैबिटेट पसंद है, छिपने के लिए, शिकार करने के लिए। लास्ट समर में एक टाइगर ने मॉकटेल भी किया था गाड़ी की। हाँ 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 देखा था मैं, यहीं किया था। बहुत डरावना हो गया था वो, सीधे हाँ आ हाँ रही थी टाइगर। हाँ बिल्कुल पास तक है। थे ना उसके, तो विजिटर की हालत खराब होना तो लाजमी है, उनके साथ हमारी भी हालत खराब हो गई। हाँ हाँ बिल्कुल। क्योंकि टाइगर जैसी चीज़ और बुलाते हुए हमारे गाड़ी के पास सारी ग्राउंडिंग कर रही है और बार बार हमें जाने के लिए कह रही है। हाँ पहले वार्निंग देती है। मुझे लगता है कोई जंप ना कर दे गाड़ी पे ना, क्योंकि तो वाइड है, कोई शिकायत बताया तो है नहीं। हाँ उसको क्या पता है चीज़। वैसे हम लोग फूड चेन में नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं, क्योंकि हम लोग उनके घर पे हैं, हम उन्हें डिस्टर्ब कर रहे हैं। घायल तो कर सकती है। हर कोई एनिमल अटैक जरूर करता है। रस्ट होती तो फुटप्रिंट दिख जाते, रस्ट नहीं है, बारिश की वजह से मिट्टी गीली है, लेकिन देख सकते हैं कहीं फुटप्रिंट भी चेक करते हुए चल रहे हैं। अगर रिजर्व फॉरेस्ट नहीं बनाए जाते, कंजर्व नहीं किए जाते, तो ये जंगल दिखते नहीं है। हाँ सही कह। क्योंकि अंग्रेजों ने पेड़ काट के जंगलों का काफी नुकसान भी किया उसको, लेकिन उसी समय रिजर्व फॉरेस्ट बनाए भी गए, बनाए भी गए सही। कंस्ट्रक्शन में गेस्ट हाउस में साल बहुत लगा हुआ है, जो गेस्ट हाउस में साल लगा हुआ है, अभी तक वो गेस्ट हाउस सही चल रहा है। हाँ मोर के पहले
पुराने रेलवे के स्लीपर बनाने में, पुराने ब्रिज बनाने में, पुरानी बिल्डिंग बनाने में। हाँ यही काम आता था। ताजमहल की बेसमेंट भी आपने 100 साल लगा हुआ है, हाँ हाँ हाँ। इसीलिए तो खराब नहीं होता, पानी पे भी खराब नहीं होती। हाँ वो 100 साल पड़ा, 100 साल पड़ा, डिकम्पोज होने में भी 100 साल लग 100 साल लग जाते हैं। तेंदू के पेड़ भी है यहाँ पर, तेंदू। अच्छा। बीड़ी पत्ता कहते हैं ना जिसको? हाँ जी हाँ जी हाँ जी। उसकी बीड़ी भी बनती है। टोटल वैसे कितनी जिप्सी हैं यहाँ पर सीताबनी चलती है? क्या सर? टोटल एक दिन का परमिट कितनी जिप्सियों का होता है यहाँ पर? इस जोन में 30। 30। सीताबनी वाले में जो एग्जिट पवलगढ़ है उसमें 60। अच्छा 60 है। वो वाटर पॉइंट यहाँ भी है। आगे वाले में नेचुरल सोर्स पे वेट करेंगे। ठीक है। जो नेचुरल वाला है इस तरफ ज़्यादा दिखना हो रहा है। वैसे लेपर्ड कितने होंगे यहाँ पर? बराबर ही है। हाँ हाँ हाँ। हाँ वो तो है, वहाँ कुत्तों का शिकार जल्दी आसानी है।
यहाँ का फर्ज। सीतामढ़ी मंदिर के पास बना हुआ है। हाँ हाँ बना हुआ ऊपर जाके। बहुत सुंदर गेस्ट हाउस। वहाँ क्या चार्जेस हैं उसके? वही 4-4.5 हज़ार का रूम है। अच्छा। यहाँ भी वही है कि वो मटेरियल लाओ और बनाओ या खुद बना। हाँ अपना सामान लेके आओ। वो अभी सुनील रुका था ना वहाँ। अपने शान शौकत के लिए बनाए थे सब। हाँ वो तो है ही है। और ऐसी जगह पे पानी रुका है, दिन के समय टाइगर बैठ जाएगा ठंडक के लिए। ठंडक। भालू ऐसी जगह ज़्यादा पसंद करता है। अच्छा नीचे। एक दो बार देखा मैंने एक जगह पे। सर मैंने जो फोटो दिखाया था ना आपको, हाँ वो जो सामने टर्माइट है ना, उसके उसी के पीछे बैठा हुआ था टाइगर। हाँ हाँ जो जाग रहा था देखा था। कपल था तो मैंने कुछ नहीं बोला यहाँ। मैंने टाइगर को देख लिया। हम लोग इधर देखने के बहाने से मैंने कहा यहाँ बोलूँगा तो ये घबरा जाएंगे। हाँ गैस चल रहा था तो जंप कर देता ना। हाँ हाँ बिल्कुल। यहाँ तो गाड़ी लगाई, मैंने कहा पीछे टाइगर है। देखते ही उन्होंने भागने के लिए बोला और इससे घबरा गए कि भैया आप जंगल ले गए हैं, टाइगर नहीं देखना हमें, टाइगर देखने के लिए हमने आपको मना किया। मैंने कहा मैम आप ही कह रही है, नहीं तो सबको तो टाइगर देखना है। बोले हमने आपको शुरू से ही बोला है ना गेट पे, टाइगर नहीं हमें जंगल देखना। अभी बहुत हेल्दी टाइगर। हाँ देखा था फोटो मैंने। वीडियो में सारी उन्हीं की आवाज़ आ रही है। मैंने कहा आप चुप हो जाओ प्लीज 5 मिनट। मुझे 5 मिनट पर जंप कर देना गाड़ी में। आपके पास क्या वेपन है, हथियार है? मैंने कहा कुछ भी नहीं है, आप हमारी सुनते ही नहीं है। ये अरे 15 मिनट बनाई मुझे, उसके बाद हम लोग को वहाँ पे चल बड़ी मुश्किल से तो टाइगर निकला, बैठा देख रहे। अब वो कहाँ बैठा है कहाँ नहीं बैठा कहाँ दिखता है वही चीज़ है। वो बहुत बड़ा अच्छा लगता है। हाँ हमने बहुत अच्छे हैं, लेकिन उसका विक्रेता काम की नहीं। वो चलता हुआ आता गाड़ी के पीछे। वो हेड ऑन जो फोटो आती है ना बहुत जबरदस्त। एक तो मेल दिखता कम है, इमेज ज़्यादा दिखती है। उसके जो थॉट है वो बहुत जबरदस्त। उसने खाया हुआ था, वो बैठा हुआ था, सांबर फिल किया था उसने। और ऐसी शांत जगह भी मिलता है वो। ऐसी जगह तो पसंद है उसे, कहीं बैठा हुआ, कहीं लेटा हुआ, और कोई डिस्टर्ब करने वाला है ही नहीं। हाँ यही चीज़ का तो पसंद है उसको। स्टाफ भी पेट्रोलिंग करता है तो टाइगर को देखते ही बैक गियर लगा देता है। कौन जाएगा उसके पास और कौन लगाएगा, हाथी हो जाएगा। कभी कभी ऐसे मोड़ों को हाथी चलते हुए आते हैं ऊपर, बिल्कुल बिल्कुल। तो फिर भागो पीछे। वो नजर मारिए ना, जाना बहुत बेहतर रहेगा। सर आप नीचे की तरफ भी देखना, कुछ लोग राइट और कुछ लोग लेफ्ट, क्योंकि समय बहुत गोल्डन हो रहा है। धूप निकल आई है ना जो, थोड़ा खतरा यही रहता है कि अचानक कहीं सडन ऐसा हो तो उस स्मोक चार्ज का खतरा रहता है। बाकी दूर होगा तो कोई भी दिक्कत नहीं, समय समय मिल जाएगा।